अरे देखो देखो आ गया हमारा आमिर दूल्हा आ गया। अरे नहीं मम्मी और भैया देखो एक और गरीब दूल्हा आ रहा है। मम्मी प्लीज आप कुछ करो। अरे बेटी अब मैं क्या करूँ, तुम ही बताओ। अरे नहीं मम्मी मुझे नहीं करनी उससे शादी। अरे हाँ आइडिया मम्मी, एक काम करते हैं, मैं शादी अमीर से कर लेता हूँ और इसकी शादी गरीब से करवा देते हैं। अरे हाँ लड़की, अब तुम्हें ही करना पड़ेगा। हाँ हाँ तुम्हें ही करना पड़ेगा। अरे बताओ तुम में से मेरा दुल्हन कौन है? अरे गरीब देखो ये है तुम्हारा होने वाला दुल्हन, ये भी गरीब तू भी गरीब, दोनों की जोड़ी बराबर मिलेगी। अरे जा लड़की कर ले उससे शादी। अरे बेबी वाकई तुम बहुत खूबसूरत हो, ये लो इसे पकड़ो और चलो चलते हैं मेरे घर। अरे बेबी देखो हम पहुँच गए, वो रहा मेरा छोटा सा घर। अरे वाह, इतना बड़ा घर तो मैंने सपने में भी नहीं देखा। अरे हाँ बेबी देखो मैं गरीब नहीं हूँ। क्या लेकिन आप ऐसे गरीब बनकर क्यों घूम रहे थे? क्योंकि मुझे तुम्हारे जैसे एक अच्छा लड़की की तलाश थी जो मेरे घर को संभाल सके। अब चलो हम जल्दी से शादी करते हैं और देखना आज ये सभी लोग हमारे शादी की बधाइयाँ भी देंगे।